नमस्ते दोस्तों। स्वास्थ्य संबंधी चर्चा में अभी मौसम बदल रहा है और एकदम से ठंडी बढ़ गई और बारिश हो रही है। तो इसके अंदर इतने दिन पानी ठंडा पीते थे, अब ठंडा पीते ही खांसी हो जाती है, क्योंकि मौसम ने एकदम करवट ली है। तो इसके शिकार आदमी नहीं, सभी होते हैं। एकदम से ठंडी पड़ना, तो होता ये कि अभी जैसे डेंगू है, ये वायरल बुखार है, विशेष करके खांसी, सबसे पहले खांसी होती है आजकल, पता नहीं क्या कारण है। तो खांसी कई तरह की खांसी होती है। एक बात हम बताए देते हैं कि खांसी का इलाज, जिसको भी खांसी हो, अगर वो होम्योपैथिक में खांसी का इलाज कराता है तो बहुत कुशल डॉक्टर से कराना चाहिए, अन्यथा जो खांसी है उसको कोई कम अनुभव वाला डॉक्टर बिगाड़ देगा और बिगड़ने के बाद में खांसी काबू में नहीं आती है। जैसे सूखी खांसी है, और सूखी खांसी के लिए होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाएं और वो गीली खांसी की दवाई दे दे तो आपकी खांसी बिगड़ जाएगी। या गीली खांसी है, छाती सड़ बोलती है, कफ निकलता है, वहाँ आपको सूखी खांसी की दवाई दे दी तो मामला खराब हो जाएगा। जब आयुर्वेद के अंदर इस तरह की बातें हैं, लेकिन इतनी वो परेशानी वाली बात नहीं। प्राय जो घरेलू उपचार हैं वो सूखी खांसी और गीली खांसी दोनों के ऊपर ही बराबर असर करती है, और आपकी खांसी नहीं बिगड़ेगी, आपको कोई तकलीफ नहीं होगी। फ़ायदा होगा तो ठीक है, ना होगा तो कोई बात नहीं। तो मैं आपको खांसी के घरेलू कुछ उपाय बताता हूँ जो बिल्कुल कारगर हैं। देखिए, सर्दी, खांसी, सिर दर्द, जुखाम जैसी कुछ ऐसी तकलीफ़ें हैं जो किसी भी समय हो सकती है। वैसे तो खांसी की समस्या होने पर खांसी, बदलता मौसम, ठंडा गरम खाना पीना, अभी विवाह शादियों का भी मौसम है। अब पता नहीं ये कैसा युग है कि कैसी भी ठंड पड़ो कुल्फ़ी तो देंगे, कुल्फ़ी खाने को देंगे। तो छोटे बच्चे जो जाते हैं 12 साल के, 11 साल के, वो क्या समझे मौसम कैसा है क्या है, वो कुल्फ़ी खा लेते हैं। और ऐसी ही अक्ल है जो बड़े आदमियों की मारी गई है। तो श्रीखंड बनता है दही से, तो श्रीखंड खा लेंगे। रसगुल्ले बनते हैं दूध से, तो रसगुल्ले भी खा लेंगे। तो इस तरह विरोधी भोजन अभी बहुत हो रहा है, घरों में भी और बाहर भी। तो खांसी फट से हो जाती है, अंदर जाके कॉकटेल बन के और खांसी हो जाती है। पहले के लोग इन बातों पे ध्यान रखते थे। जैसे आप यूँ मान के चलो कि आपने, मान लीजिए 10 बादाम खाए हैं, 10 बादाम खाए हैं, तो आपको पहले पानी पी लेना चाहिए अगर प्यास है तो, नहीं तो आधी पौन घंटा तक पानी नहीं पीना चाहिए। वो इसलिए क्योंकि बादाम के अंदर तेल होता है,
इसी तरह की कई चीज़ें हैं, उनके ऊपर पानी हाथों हाथ नहीं पीना चाहिए। जैसे चाय पी, कई लोग उसके 5 मिनट बाद ही पानी पी लेते हैं, तो ये गलत है। तो इन चीज़ों का ध्यान रखें। और खांसी होने पर कुछ मैं आपको आसान उपाय हैं घरेलू जो आप कर सकते हैं आपकी रसोई में। देखिए, सौंठ जो होती है, सौंठ, इसको पीस करके पानी में खूब देर तक उबालें। जब 1/4 रह जाए तो इसका सेवन गुनगुना होने पर दिन में 3-4 बार करें, तुरंत फ़ायदा होगा। क्योंकि अभी मौसम अदरक का है, तो इसकी जगह आप अदरक ताज़ा ला करके उसका रस निकाल लें, खराब नहीं होता दिन भर के अंदर। 2 चम्मच रस और 2 चम्मच शहद दिन में 3 बार चाट लें, तो ये प्रयोग, सौंठ और अदरक एक ही चीज़ होती है। दूसरा जो उपाय है, गुनगुने पानी से गरारे करने से गले को आराम मिलता है और ये जो नाड़ियाँ खांसी से खींच जाती है, तो गरारे करने से ये वापस सॉफ्ट हो जाती है, तो आपको आराम मिल जाता है, आपकी खांसी भी कम हो जाती है। और जो घरेलू उपाय हैं, तो देखिए, तुलसी के पत्ते 3 और काली मिर्च 5, अंदाज से ले लें, 5-5 ले लें, कोई ये नहीं है। और मुनक्का ले लें आप 5-6, और गेहूं का आटा का चोकर 6 ग्राम ले लें, मुलट्ठी 3 ग्राम ले लें, बनफसा के फूल, ये पसारी के मिल जाते हैं, ये कुछ लेके इन 3-4 चीज़ों को 200 ग्राम पानी के अंदर बॉइल्ड करें। जब आधा रह जाए तो ठंडा करके छान लें और उसके बाद हल्का गरम करके और पतासे में डालकर रात को सोते समय गरम गरम पी जाएं और चादर ओढ़कर सो जाएं, तथा हवा से बचें। कैसी भी सूखी खांसी होगी तो इससे ठीक हो जाएगी। काली मिर्च, हरड़े का चूरन और पीपर, इनका काढ़ा बना करके दिन में 2 बार लेने से खांसी बहुत जल्दी ठीक हो जाती है। 1 चम्मच शहद में पीसी हुई काली मिर्च मिलाकर पीने से भी खांसी बहुत जल्दी दूर हो जाती है। 1 चम्मच अदरक का रस में 1/4 शहद और चुटकी भर हल्दी, ये वो आ गया वही नुस्खा करीब करीब का। हल्दी, अदरक और शहद, इनको 2-3 दफ़े दिन में चाटने से गीली और सूखी दोनों तरह की खांसी इससे ठीक हो जाएगी। अगला प्रयोग, मूली का रस। मूली का रस और दूध को, इसको बड़े ध्यान से करना है। मूली का रस और दूध को बराबर मात्रा में मिलाकर 1-1 चम्मच दिन में 5-6 बार लेने से भी शीघ्र लाभ होता है। ये नहीं लिखा कि भी सूखी का होता है या गीली का होता है, लेकिन ये मेरे अनुभव के हिसाब से सूखी खांसी में अच्छा काम करता है। मूली का रस और दूध गाय का, ये बराबर लेकर के मिला करके रख लें, 1-1 चम्मच दिन में 4-5 बार लें। अगला प्रयोग जो घरेलू है कि हींग, काली मिर्च और नागर मोता को पीस करके और गुड़ के साथ मिलाकर गोलियां बना लें। हींग, काली मिर्च और नागर मोता,
इनको पीस करके गुड़ के साथ मिलाकर बड़े चने के बराबर गोलियां बना लें। रोजाना खाना खाने के बाद 2 गोलियों का सेवन करने से खांसी और कफ में आराम मिलता है। ये गीली खांसी को ठीक करता है। 1 चम्मच अजवाइन और हल्दी मिलाकर गरम कर लें, फिर उसे ठंडा होने के बाद शहद मिलाकर पीने से खांसी जल्दी ठीक हो जाती है। खांसी होने पर सेंधा नमक की डली को आग पर अच्छे से गरम कर लीजिए। जब नमक की डली गरम होकर लाल हो जाए तो तुरंत आधा कप पानी में डालकर निकाल लीजिए। इसके बाद इस नमकीन पानी को पी लीजिए। ऐसा पानी 2-3 दिन सोते वक्त पीने पे खांसी ठीक हो जाती है। देखिए, शहद घर में मिल जाता है। शहद, किशमिश और मुनक्का, ये तीनों चीज़ें घर में मिलती है। इनको मिलाकर के लेने से भी खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है। हींग, त्रिफला, मुलेठी और मिश्री और नींबू के रस में मिलाकर चाटने से भी खांसी जल्दी ठीक होती है। भुने हुए चने और काली मिर्च के साथ खाने से खांसी बहुत जल्दी गायब हो जाती है। त्रिफला में बराबर मात्रा में शहद मिलाकर पीने से तरावट की यानी कि ढीली खांसी होती है, वो ठीक होती है। तुलसी, काली मिर्च और अदरक की चाय पीने से भी खांसी शीघ्र ही समाप्त होती है। पानी में नमक, हल्दी, लौंग और तुलसी के पत्ते उबालें। इस पानी को छानकर रात को सोते समय गुनगुना करके पिएं। इसके लगातार सेवन से 7 दिनों के अंदर खांसी पूरी तरह से ठीक हो जाती है। खांसी होने पर खांसी को रोकने के लिए मूंगफली, चटपटी व खट्टी चीज़ें, ठंडा पानी, दही, अचार, खट्टे फल, केला, कोल्ड ड्रिंक, इमली, तली भुनी चीज़ें, इनको न खाएं। सूखी खांसी में काली मिर्च को पीसकर घी के अंदर भून करके शहद में मिला के चाटने से आराम मिल जाता है। पान का पत्ता और थोड़ी सी अजवाइन, चुटकी भर काला नमक व शहद मिलाकर लेने से खांसी ठीक होती है। पतासे में खांसी मिर्च डालकर चबाने से भी खांसी बहुत जल्दी ठीक होती है। देखिए, जिन लोगों को घरेलू प्रयोगों के ऊपर विश्वास नहीं, उन लोगों को मैं एक बात बताता हूँ। जिनको भी खांसी हो रही है, अनार का जो छिलका होता है, जो अपन अनार खाते हैं, ये इसके छिलके बड़े काम के होते हैं। सबको मत फेंको। इतने से 2-4 है जो सुखा करके और अपने कोई डिब्बे में टुकड़े इतने इतने करके रख लो। अनार का इतना सा टुकड़ा छिलके का रात को सोते समय आप मुंह में दबा करके सो जाएं। मैं कहता हूं कि आपके मुंह में जब तक वो रहेगा आपको खांसी नहीं आएगी। अथवा 1 लौंग आप डाल के इसके बीच में दबा करके सो जाएं, आपको खांसी रात के समय नहीं आएगी। अधिकतर रात के समय जो खांसी आती है वो परेशान कर देती है और नींद हराम कर देती है। दिन तो गुजर जाता है लेकिन रात को बड़ी बेचैनी होती है। तो जब ये लौंग और अनार का छिलका, ये मामूली चीज़ें हैं जो ही इतना आराम देते हैं, उसकी जगह आप अंग्रेजी दवाओं में जाएंगे तो डॉक्टर कहेंगे कि रात को सोते वक्त ये गोली चूस लेना, खांसी नहीं चलेगी। ये नाक में लगा लेना, ये यहाँ लगा लेना, खांसी नहीं चलेगी।
जहाँ ये कोडियों की चीज़ काम कर जाती है, ये मेरा आजमाया हुआ है। और नंबर 2 बात कि खांसी सूखी हो या गीली हो, विशेष करके गीली हो, सूखी भी हो तो भी कोई बात नहीं। देखिए, सीतोफलादी जो चूर्ण आता है, आयुर्वेद के अंदर मैंने कितने ही चूर्णों को देखा है, वो मुंह बोलते हैं, बस में नहीं बोलती है। तो सीतोफलादी चूर्ण का आप अपने घर में एक डिबिया रखिए। सीतोफलादी चूर्ण मेरे अनुभव के हिसाब से, देखो मैं और चीज़ों के लिए नहीं कहता, डाबर बहुत अच्छा बनाता। फिर आपकी इच्छा हो जिस फार्मेसी का ले लें। सीतोफलादी चूर्ण को 1 चम्मच कटोरी में डाल के 2.5 चम्मच शहद डाल के उसको अच्छा हिला लें और चाटे, आपको बहुत अच्छा टेस्ट लगेगा, वेरी टेस्टी हो। दिन में 3 बार ले, 8 दिन तक आपकी सूखी गीली जैसी भी खांसी है वो भागती नजर आएगी, आपको डॉक्टर के पास जाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। एक तो ये करें। एक आपसे होता नहीं है तो दवाई की दुकान के अंदर मरीचादी वट्टी आती है। क्या नाम है? मरीचादी वट्टी। वो काली मिर्च और गुड़ और एक आध चीज़ इनसे बनती है और बड़ी टेस्टी होती है और 15-20 रुपए में इतनी बड़ी डब्बी आ जाती है। तो मरीचादी वट्टी 1 डिब्बी ले आवें, बहुत सस्ती। और मरीचादी वट्टी के साथ ही लवंग आदि वट्टी, जो लौंग और गुड़ इन चीज़ों से बनती है, उसको लवंग आदि वट्टी कहते हैं। वो भी 20-30 रुपए की डिब्बी आती है इस ज़माने में भी। तो 1 डब्बी मरीचादी वट्टी और 1 डब्बी लवंगादी वट्टी। वट्टी का मतलब गोली से, छोटी छोटी गोलियाँ आती है। तो 2-2 गोली दोनों की आप दिन के अंदर 4-5 दफ़ा चूसें। अरे इससे ही आपकी खांसी ठीक हो जाएगी 50 रुपए के अंदर ही। इसको कहते हैं असली आयुर्वेद। इन बसमों में कुछ नहीं रखा मेरे भाइयों। अरे जो ब्लैक टी करके भी आप पी लो नींबू डाल करके, तो वो भी खांसी के अंदर राहत देती है। तो ये घरेलू जो प्रयोग हैं, इनको आप कम क्यों आंक रहे हैं? देखो, मुझे याद आ गया, मैं एक चीज़ बताना भूल गया घरेलू प्रयोगों में। हालांकि अभी बात खांसी की चल रही है, लेकिन हो सकता है कि फिर मेरे को याद नहीं आए। जिनको अनकम्प्लीट फ्रैक्चर हो जाते हैं, यानी कि जैसे पाँव में मुरड़ हो गई, पाँव मुड़ गया, हाथ मुड़ गया, लेकिन हड्डी नहीं टूटी, तो कहेंगे ये मूर्ख आदमी है। भेड़ का दूध ले आएं, भेड़ का दूध मिल जाता है। जो बकरियां पालते हैं ना, वो भेड़ भी पालते हैं। उनको 10-20 रुपए दे दो, वो निकाल के आपको इतना दे देंगे। फ्रिज में रख दो, दिन भर आपके काम आएगा, अगले दिन फिर ले आओ। भेड़ के दूध की मालिश जिस अंग पे चोट लगी है आप करेंगे ना, विक्स को फेंक देंगे और झंडू बाम को फेंक देंगे, उसके सामने कोई चीज़ नहीं ठहरती है। आपको यूं लगेगा कि आपने कोई 500 मिलीग्राम का कैप्सूल खाया, इतना जल्दी आराम मिलता है। अरे पहले कोई इलाज नहीं थे मेरे भाइयों, हड्डियां तक जोड़ देती है। भेड़ के दूध के अंदर इतनी ताकत होती है, टूटी हड्डी को जोड़ देती है वो। तो जहाँ मुरड़ पड़ जाए या आपके चोट लग जाए, खून ना आए, वो जगह दर्द करे, अब थोड़ा जानना तो पड़ता है भी। कौन सा गुजर है जो बकरियां रखता है? जो बकरियां रखता है वो भेड़ भी रखता है। तो भेड़ का दूध बहुत ज़्यादा होता है,
तो उसकी दबा के मालिश करो, खूब ताकत लगा के। एक मालिश के अंदर ही आराम आ जाएगा। इसको कहते हैं आयुर्वेद। दोस्तों, आज बस इतना ही। अब देखिए मैं क्या करूं। मैंने 10-5 ये खांसी के नुस्खे बताए हैं, तो इसमें 21 मिनट हो गए। अब बताओ, मैं भी तो आदमी हूँ, क्या करूँ बताओ। अब सोने का वक्त है। आप सबसे हम गुड नाइट करते हैं। आप स्वस्थ रहें। देखो, जहाँ तक हो घरेलू प्रयोगों को अपनाओ, अपने पैसे बचाओ और अपना ये शरीर है इसको बचाओ। आज आँखों में काजल डालने के लिए डॉक्टर सबसे पहले आँखों का डॉक्टर कहता है काजल मत डालो। वो ठीक कहते हैं, क्योंकि अब काजल बनाना ही औरतों को नहीं आता, तो डॉक्टर ठीक कहते हैं, है ना। पहले काजल अच्छा घर पे बनाते थे तो उनसे आंखें अच्छी रहती थी। खैर, वक्त वक्त की बात है। वीडियो सब्सक्राइब जरूर करना।